Good morning kids, Jai Swaminarayan. How are you all? I hope you all are doing great. So, we are going to start with our new lecture, with our new day. So, let's start with our day with beautiful thought. So, our today's thought is, try till you succeed. So, never be failure, never think that I am failure. If you get back, then start with a new cake or with a start with a new energy. So always try till you succeed. Don't leave it in middle of the thing. It may hit you hard, but try till you succeed. Good morning kids, Jai Swaminarayan. How are you all? I hope you all are doing great. So today we are going to start with our FA2 portion in our EVS. So in EVS we are going to start with chapter 6. That is food we eat, right? So food we eat, this is a very common, but आपका खाना अलग होता है, मेरा अलग होता है, आपके दोस्त का अलग होता है. So how it differs? किसी को खाना अलग खाना पसंद होता है, भले ही सारे रोटी सब्जी खाते हों, but सब लोग का अपना authentic taste होता है, right? So here in this chapter, food we eat, few friends have met here. कुछ दोस्त मिले हैं, जो एक है पंजाबी, someone likes to eat रोटी, चपाती एंड गुड़, जैगरी. रोटी इज मोस्टली मेड ऑफ व्हीट, बाजरा. तो उसके साथ किसी को गुड़ खाना पसंद है, किसी को ज्यादा कर दाल एंड राइस खाना पसंद है, राइट. सो किसी को लंगर होते हैं, जो पंजाबी इसका फूड होता है, जहाँ पे लंगर यानी एक प्रसाद होता है, जो मोस्टली गुरुद्वारे आफ्टर प्रेयर के बाद मिलता है. तो उस तरीके का कोई हलवा पसंद करता है. सबके क्विजीन, सबके खाने बनाने का तरीका, मेड फूड मेड इन डिफरेंट ऑयल गिव्स डिफरेंट टेस्ट. अलग अलग तरीके से खाना खाना और अलग अलग तरीके से बना हुआ खाना खाना, सबको अलग अलग वेरिएंट होता है, राइट. सो किसी कोई किस तरीके से बना के खाते हैं, कोई ऐसे खाते हैं, किसी को अपनी दाल में गुड़ पसंद है, कोई ऐसे मसाले वाली दाल पसंद करता है, समवन लाइक्स टू ईट दाल विद शुगर, राइट. सो लेट्स सी फ्यू ऑफ देम इन आवर टेक्स्ट बुक. So today we are seeing the food we eat. Here it is said, last night I ate chapati of bajra with jaggery, yani gud. I cooked dal and rice. So yesterday no food was cooked in my house. I went to the gurudwara with my grandmother for the langar. We ate dal and chapati. Ami had cooked kheer and puri, which I don't like. So I ate and chila instead. My mother cooked idli. I ate lots of it. It was really tasty. My mother brought dabili for us from the house where she worked. We enjoyed eating it. तो ये सारे लोग ऐसे, उन्होंने उनके घर में खाना होता है, लोगों को ये पसंद है उनके फैमिलीज में. सो वी विल सी द न्यू पार्ट ऑफ इट. सो हियर इट इज सेड, इट इज टॉक्ड अबाउट द विपुल्स फैमिली. देर आर 4 मेंबर्स इन द विपुल्स फैमिली. देर आर सम मेंबर्स which do not eat what Vipul eat. ऐसे बहुत लोग हैं जो विपुल जो खाता है वो विपुल की फैमिली में से लोग नहीं खाते हैं. Do you think these people do not eat or cannot eat what Vipul eats? Why should this happen? So while returning home from school, Vipul bought a butta corn of the cob. तो उसने क्या लिया था स्कूल से रिटर्न आते आते? He took a butta. He reached home and asked his mother, where is Munni? Munni कहाँ है? I want to see her. His mother replied, Munni is in the room upstairs. वो कहाँ है? ऊपर अपने रूम में है. विपुल caught his grandmother's hand and said, you also come upstairs with me. उसने अपनी दादी का हाथ पकड़ के कहा कि आप भी मेरे साथ आइए. His mother stopped him. I have soaked bas chapati in dal. Let her first have her meal. उसने उनकी मदर ने विपुल को रोक दिया, कहा कि मैंने बा के लिए चपाती सोक की हुई है, दाल में भिगाई हुई है, तो पहले उन्हें अपना खाना खाने दीजिए. Have you put sugar in dal? Said Dadi to Vipul's mother. दादी ने क्या कहा विपुल की मम्मी को कि क्या तुमने शुगर यानी शक्कर डाली है दाल में, चीनी डाली है? I have tasted the dal. It has been prepared well. Replied Vipul's mother. विपुल की मम्मी ने कहा कि मैंने टेस्ट किया है, सब कुछ सही है.
विपुल पिक्ड अप हिज ग्रैंडमदर्स प्लेट एंड रैन अपस्टेयर्स. उनकी प्लेट लेके विपुल ऊपर भाग गया. ही आस्क्ड टू फॉलो हिम क्विकली. व्हेन आई वाज ऑफ योर एज आई कुड रन अप अ हिल इन द सेम टाइम. उन्होंने कहा कि मैं भी तुम्हारे जितनी जब थी तब मैं पहाड़ पे ऐसे एक सेकंड में चढ़ जाया करती थी. सैड दादी. विपुल गेव द भुट्टा ही वॉज ईटिंग द मामी. जब वो भुट्टा खा रहा था तब वो उसने अपनी मामी को दिया. वॉश्ड हिज हैंड्स एंड लिफ्टेड लिटिल मुन्नी. अपने हाथ धोकर उन्होंने उसने छोटी बहन मुन्नी को उठाया. सडनली मुन्नी स्टार्टेड क्राइंग. शी इज हंग्री सैड मामी. शी डाउन टू फीड मुन्नी. तो शी सैड डाउन टू फीड मुन्नी. क्या कहा कि मुन्नी को जैसे उसने उठाया तब वो रोने लगी. क्यों? क्योंकि वो बहुत हंग्री थी, भूखी हुई थी. देन मामी ने क्या किया, उसे लेके वो नीचे बैठे. राइट नाउ नेक्स्ट पेज. लेट अस नो व्हाट पीपल लाइक टू ईट. देखते हैं लोगों को क्या खाना कहाँ पसंद है. आई लिव इन वलसाड. माई मदर एंड आई बोथ लव टू ईट उम्बाडियो. वेन एवर वी फील लाइक ईटिंग इट वी गो टू आर फार्म हाउस एंड ईट उम्बाडियो लाइक ऊंधियो. तो वो क्या कह रही है, हु इज दिस, दिस इज हैंसी. हैंसी कहती है कि मैं वलसाड रहती हूँ और मैं और मेरी मम्मी को जब भी मन करता है उम्बाडियो खाने का तब हम फार्म हाउस पर जाके खाते हैं एंड दे बोथ लव उम्बाडियो. नाउ दिस इज जूनी. जूनी लिव्स इन कश्मीर. आई लाइक फिश कुक्ड इन मस्टर्ड ऑयल. सो वो कहती है कि मुझे फिश खाना पसंद है लेकिन जो मस्टर्ड ऑयल में बनती है वो फिश. वंस वी हैड गॉन टू गोवा वी एट फिश देयर बट इट टेस्ट वेरी डिफरेंट. माई मदर सेड दैट दिस इट वॉज द सी फिश कुक्ड इन कोकोनट ऑयल. इट हैड टू बी डिफरेंट. उन्होंने क्या कहा, वो कह रही है जूनी कि मैं कश्मीर में, वो कश्मीर में रहती है और उसे मस्टर्ड ऑयल में पकी हुई फिश बहुत पसंद है. वो लोग एक बार गोवा गए थे बट वहाँ पे जो फिश उन्होंने खाई थी वो एकदम ही डिफरेंट थी. क्यों? क्योंकि उसकी मम्मी ने कहा था कि वो फिश सी फिश है और वो कोकोनट ऑयल में बनी है इसीलिए उसका टेस्ट बहुत डिफरेंट है. नाउ हियर इज अ थॉमस. थॉमस लिव्स इन केरला. दे Really like to eat two items. उसे दो चीज़ें बहुत पसंद है. Both grow in our courtyard. दोनों उनके आंगन में ही grow होते हैं. One grow on a tall tree and other underground. एक बहुत tall tree पे उगता है, दूसरा underground उगता है. Let's see what is that. It is great to eat boiled tapioca with any curry made using coconut. इट टेस्ट वेरी गुड. उसने क्या कहा कि वहाँ पे एक बॉयल्ड टोपियाको को उन्हें बहुत पसंद है बॉयल्ड टोपियाको के साथ खाना और कोई भी करी के साथ और जो कोकोनट और उसमें कोकोनट डाला हुआ हो तो इट टेस्ट वेरी गुड. राइट सो वी हैव सीन योर फ्यू किड्स विपुल्स फैमिली. वी हैव सीन योर हैंसीज. वी हैव सीन अबाउट जूनी. वी हैव लर्न अबाउट थॉमस हाउ दे लाइक टू फूड एंड दे लाइक टू हैव देयर फूड एंड with different flavors and with different oils, right? So in the next video I will send you the notebook exercise of this chapter. Till that, stay safe, take care and goodbye.